दोस्तों, यह कोई सामान्य पेड़ नहीं है, यह बारिश वाला पेड़ है। यह पेड़ बाराबंकी जिले के प्रसिद्ध सूफी संत हाजी वारिस अली शाह के शहर देवा कस्बे में स्थित है। 28 अगस्त को तेज धूप के बीच इस पेड़ से अचानक बारिश होने लगी थी, जिसके बाद स्थानीय लोग यहाँ इकट्ठा हो गए। लोग इसे ईश्वर का चमत्कार बता रहे हैं, क्योंकि तेज धूप में एक ही पेड़ से बारिश होना कुदरत का करिश्मा है। हालांकि वन विभाग के अधिकारियों का कहना है बारिश का मौसम है, वाटर लेवल काफ़ी ऊपर है, ऐसे में ऐसी घटना सामान्य बात है। फिलहाल यह एक कौतूहल का विषय बना हुआ है।